पहाड़ों के बीच बसा एक छोटा सा गांव था। उसी गांव के आखिरी छोर में एक छोटा सा घर था। उसी घर में एक लड़की चुपचाप अकेली रहा करती थी। वो लड़की दूसरे के खेतों में काम करती थी। आज कमल ककड़ी के खेतों में जाकर बहुत सारे डंठल को इकट्ठा कर अपने घर लेकर आती है। उसे तोड़कर उसमें से रुई जैसा निकालती है। ये लड़की घंटों बैठकर मेहनत किया करती थी। जब कमल ककड़ी के डंठल से रुई निकल जाते तो उसे उबालकर धूप में सूखने के लिए रख देती और उसके बाद चली जाती अपने आंगन में और वहाँ पर तेल रखी हुई थी। उस तेल में बहुत सारी जड़ी बूटी मिक्स करती है और उसे घंटों उबालने के लिए छोड़ देती है। सुबह होते ही उस तेल को निकालती और एक प्लेट में उसे निकाल कर रखती है और ये तेल बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है और धीरे धीरे उस पर धूप लगने के लिए उसके ऊपर एक कांच का टुकड़ा रख देती ताकि ये बहुत दिनों तक ऐसे ही रह सके। वो अपने बागानों से लाल फल लेकर आई थी और उसे चूरा बनाकर उसे कूट लेती है और उसे एक प्लेट में निकालकर अलग से रखती है। उसमें थोड़ा सा पानी मिक्स कर फिर से अच्छे से उसे कूटना स्टार्ट करती है। इसे पूरी तरह से मिही करने के लिए उसे घंटों मेहनत किया करना पड़ता था। फिर से उसे छन्नी से छानती थी और फिर से कूटती थी। लड़की दिन रात मेहनत किया करती थी। वो तेल जो धूप में रखती वो चिपचिपा हो जाता है और उसे लेकर आती है और उसने बहुत सारी जड़ी बूटी इकट्ठा किया था और जो लाल वाला पाउडर था उसे पहले डालती है और उसमें जो तेल वो बनाई थी वो डालती है। थोड़ा सा हल्दी और उजला सफ़ेद पाउडर डालकर उसे फिर से अच्छे से मिक्स करने लगती है। लड़की को किसी का फिक्र नहीं था। उसमें जो वो रुई बनाई थी कमल ककड़ी से उसे भी अच्छे से मिक्स करके अच्छे से उसमें डालकर उसे पीसती है। उसने एक मोहर मारने वाला चीज बनाया। जो भी मोहर उस पर मारेगा वो ना ही पानी से मिटेगा और ना ही आग से। बहुत ज़्यादा मेहनत से और एक्सपेरिमेंट से इस लड़की ने इसे बनाया है।